Sound of heavy rain and distant thunder. आदमी दबी हुई आवाज में हेलो, कौन है? कौन बोल रहा है? साइलेंस अजीब है, ये कॉल तो मैंने उठाया ही नहीं था। पिछले कुछ दिनों से फोन बजता है, मैंने उठाता हूँ तो बस खामोशी। कभी कभी तो फोन खुद हाई स्पीकर पे चला जाता है। आज तो हद हो गई। जब मैंने कॉल कट किया तभी उस फोन से मेरी आवाज आई, वो भी सिर्फ इतना कह रही थी, तुम मुझे देख सकते हो? सडन साइलेंस, देन अ फेंट चिलिंग विस्पर इन द बैकग्राउंड। मेरी रूह कांप गई। मैं अकेला रहता हूँ, ये घर तो मैंने खुद बनवाया है। फिर ये आवाज, ये मेरी आवाज क्यों थी? और अगर मेन यूज देख सकता हूँ तो फिर वो कहाँ है? Footsteps, slow, heavy, coming from just outside the room door. Door creak, slow, agonizing. A shadow falls under the door. Silence dot.